सब्सक्राइब कीजिए पोद्दार यूट्यूबर चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। हेलो दोस्त, मेरा नाम अविनाश है और आप देख रहे हैं पोद्दार यूट्यूबर चैनल। तो आज हम बात करेंगे टोरेक्स सिरप के बारे में और हम बताएंगे टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल कहाँ पे करना है और इसके क्या यूजेज और क्या साइड इफेक्ट है। कंप्लीट रिव्यू करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये टोरेक्स सिरप है, ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। इसके अगर कवर के बारे में बात करें तो इसकी जो कवर है वो प्लास्टिक के हैं और इसके अंदर जो लिक्विड है वो बिल्कुल पानी की तरह दिख रहा है, बट आपको पानी नहीं समझना है। तो आप जब कभी भी टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करें तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही करें। अब हम बताएंगे किस परिस्थिति में आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको खांसी हो या आपको एलर्जी की समस्या हो, जुकाम हो गया हो या आपको फीवर आ गया हो, फीवर की वजह से आपको खांसी हो या आपके गले में खुजलाहट हो, आपके सीने में कफ बैठ गया हो, उस परिस्थिति में आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो आप जब कभी भी टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करें तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही करें। अब हम बताएंगे किस उम्र से लेकर किस उम्र तक आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका उम्र 6 वर्ष से लेकर 12 वर्ष के बीच में हो तो आप 1 चम्मच टोरेक्स सिरप 3 टाइम यूज कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। अगर आपका उम्र 12 वर्ष से लेकर 60 वर्ष के बीच में हो तो आप 2 चम्मच टोरेक्स सिरप 3 टाइम यूज कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। तो आप जब कभी भी टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करें तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही करें। अब हम टोरेक्स सिरप के साइड इफेक्ट में आए और टोरेक्स सिरप यूज करने के 5 या 10 मिनट के बाद आपके फेस पे लाली आ जाए या आपके बॉडी पे लाली आ जाए, आपके बॉडी पे स्क्रैचेस हो या आपके बॉडी पे पूरे फुंसी निकल जाए, आपको दस्त की समस्या हो या आपको वोमिटिंग टेंडेंसी होती है, इसके साइड इफेक्ट हुए। अगर ऐसा हो रहा हो तो आप अपने डॉक्टर से तुरंत सलाह लें और आप जब कभी भी टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करें तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही करें। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।